शरारती बंदर एक छोटी चीता को बेहोश करके फिर उसे उठा के भाग जाता है वहां से, लेकिन चीता उसे पकड़ लेते हैं और बंदर रोता है। जब बंदर का बाप ये सब देखता है तो वो दौड़ के अपनी कार में बैठकर घर आता है, फिर गोश्त को अच्छे से काटने लगता, फिर उस गोश्त पर एक दवाई लगाता है। सब रेडी होने के बाद गोश्त की प्लेट कार में लेके जाता, चीता के आगे एक एक करके प्लेट को रखता है। जब सब सेटिंग्स हो जाती हैं तो उनको खाने पर बुलाता है। चीता खाने में मशरूफ है और बंदर भाग जाता, फिर अपने बेटे को वहां से आजाद कर लेता है और खुशी से उसे घर ले आता। लेकिन यहाँ सारे चीता दवाई वाला गोश्त खा के मर जाते हैं। इस बात का पुलिस को पता लग जाता है और वो बाप बेटे को पकड़ के ले जाते हैं। लेकिन आपने इस बाप के लिए एक लाइक नहीं किया।